हाय दोस्तों, आज मैं आपको दिखाऊंगी एक और बहुत ही बढ़िया कफ सिरप का रिव्यू। ये है ज़िट बहुत ही जाना माना और पुराना प्रोडक्ट है। ये मेरी नानी इस्तेमाल करती है और सिर्फ यही उन्हें सूट करता है। और भी कई सारे उन्होंने ट्राई किया था जो कि उतना सूट नहीं किया है, इसलिए उन्हें बस यही चाहिए होता है जब उनका खांसी बहुत ही हाई लेवल पे चला जाता है। तो इसका जो क्वांटिटी है वो है 100 ml और इसका प्राइस लगभग आपको 92 रुपीज़ है। ये पहले बहुत पहले 70 हुआ करता था, उसके बाद 80 हुआ और अभी तो ये 92 हो गया है। तो इस तरह से जो है प्राइस जो है बढ़ती ही जा रही है। और इसके बारे में मैं ये बता दूं कि ये आपका काम किस तरह से करता है। ज़िट में होता क्या है इंग्रेडिएंट, इसमें होता है डाई फिनाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड IP 10 mg, एमोनियम क्लोराइड IP 100 mg, सोडियम साइट्रेट IP 60 mg, फ्लेवर्ड मेंथोलेटेड सिरपी बेस QS एंड कलर जो है कैरामल। इसका कलर कैरामल होता है। कैरामल मीन्स आपको मैं बता दूँ शुगर और पानी से जो आप सीरा बनाते हैं कोई भी मिठाई को डुबाने के लिए या जलेबी को डुबाने के लिए, उसका कलर जो है वो कैरामल कलर होता है। सनसेट येलो कुछ वैसा रेडिश टाइप, तो उसका कलर भी वैसा है। और इसका एज डायरेक्टेड बाय द फिजिशियन। तो मेरी नानी बहुत पहले डॉक्टर ने उन्हें ये रिकमेंड किया था, तो ये डायरेक्टेड नॉट बाय द फिजिशियन। ये वो मेरी नानी जो है ये इसका ढक्कन है, इस पर वो एक ढक्कन दिन में 2 बार खाती है। इससे उनका कफ जो है बहुत राहत है। तो यही उनका डोज है जिससे उन्हें राहत मिलती है। और ये बताया गया है कीप द बॉटल टाइटली क्लोज्ड, जैसा कि सभी मेडिसिन में होता है। टाइटली क्लोज कर, नहीं तो एयर अगर जाए तो वो अंदर ख़राब हो सकती है और साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकता है। कीप द मेडिसिन आउट ऑफ रीच ऑफ चिल्ड्रन, डेफिनेटली स्पेशली जो 3 के अंडर बच्चे होते हैं उन्हें पता नहीं होता है, वो मुँह माउथ में डाल ले सकते हैं। उसके बाद ये बताया गया है इम्पॉर्टेंस, जो दिस मेडिकेशन में कॉज ड्राउजीनेस इन एन ओकेशनल पेशेंट, सच पेशेंट शुड नॉट ड्राइव और ऑपरेट मशीनरी फॉर 4 to 6 hours आफ्टर टेकिंग द लास्ट डोज। कोई भी मेडिसिन में अल्कोहल होता है थोड़ा बहुत, तो उससे जो है ड्राउजीनेस होता है यानी स्लीपीनेस, सोना आ सकता है। इसलिए मेडिसिन स्पेशली रात में डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं ताकि उसे खाने के बाद आप सो जाए और फिर सारी रात में वो पूरी अच्छे से काम करे। तो ये खाकर आप ड्राइविंग ना करें, और किसी कोई अगर करता है तो उसे प्लीज़ मना भी करें। इससे जो है बहुत सारी नुकसान भी हो सकती है। और स्टोर प्रोटेक्टेड फ्रॉम लाइट एट अ टेम्परेचर नॉट एक्सीडिंग 25 डिग्री सेल्सियस, डू नॉट फ्रीज। 25 डिग्री से सेल्सियस अगर ज़्यादा हो, ज़्यादा धूप वाला इलाका हो, तो वहाँ से आप इसे जहाँ पे 25 डिग्री हो उसके आसपास ही रखने की कोशिश करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको और जानकारी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे कमेंट करें।